सड़क पार कर रहे हो तभी अचानक एक लग्जरी कार आकर तुम्हें टक्कर मार दे, लेकिन ऊपर देखकर पता चलता है कि वो अमीर आदमी तुमसे माफी मांग रहा है और डर के मारे तुम्हें सीधे 1 करोड़ रुपए दे देता है और अस्पताल भेज देता है। अस्पताल में डॉक्टर तुम्हारी जांच करके बताते हैं कि तुम्हारे शरीर को कोई नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन जो तुम्हारी कमर और स्लिप डिस्क जैसी पुरानी परेशानियां थी वो उस टक्कर से ठीक हो गई हैं। फिर डॉक्टर बताते हैं कि तुम अस्पताल के 666वें मरीज हो, इसलिए अस्पताल की तरफ से तुम्हें एक कीमती सिक्का इनाम में दिया जाता है। अस्पताल से निकलने के बाद तुम एक लॉटरी की दुकान पर जाते हो और 2 स्क्रैच कार्ड खरीदते हो और जब तुम घर पहुंचते हो तो तुम्हें पता चलता है कि तुमने फिर से लॉटरी में 1 करोड़ रुपए जीत लिए हैं। इसके बाद तुम तुरंत अपनी किस्मत चमकने की खबर घर वालों को देते हो, लेकिन घर वाले तुम्हें बताते हैं कि तुम्हारे दूर के ताऊ और ताई अपनी अरबों की संपत्ति तुम्हारे नाम छोड़ गए हैं और इसी के साथ तुम्हारी ऐशो आराम भरी खुशहाल जिंदगी शुरू हो जाती है।